Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Welcome back to another vlog of फादर and Son Adventures. आप सबको हमारे जो व्यूवर्स हैं उनको आपको आपकी फैमिली को हमारी तरफ से ईद उल फितर की बहुत बहुत मुबारकबाद और खुशियाँ। अल्लाह ताला आप लोग को ऐसी मज़ीद और खुशियाँ दिखाए, आमीन। आमीन। ये व्लॉग स्पेशली अभी हम ईद उल फितर का पहला दिन है। हम अभी जा रहे हैं नमाज़ पढ़ने के लिए। हम रोड पे बिल्कुल खड़े हुए हैं और थोड़ी देर में जमात होगी। और ये व्लॉग जो है स्पेशली ये है स्पेशली उन लोगों के लिए जिनका बचपन, जिनका वक्त कोयटा से वापस आ रहा है। और इस वीडियो में हम कोशिश करेंगे आपको वो आपकी पुरानी जो ईद की फीलिंग थी, वो ईद का मेला, वो यादें, वो सब कुछ ताज़ा करेंगे। बच्चों की ईद, वो मेला, वो वक्त, वो ईदियाँ मिलना, हम कोशिश करेंगे हर वो फीलिंग, हर वो मोमेंट को कैप्चर कर कर आपको दिखा सकें ताकि आपको पसंद आए। अगर आपको पसंद आया, आपको अच्छा फील हुआ वीडियो देखकर, तो आपने हमें सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, क्योंकि हम जो कर रहे हैं आप ही के लिए कर रहे हैं, तो हमें आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। और फिर से हमारी तरफ से डैडी अख्तर मुबारक। अख्तर दिन मुबारक शाह। ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل حين दुआ करते हैं अपने वीडियो बना लें, फिर हम सिक्योरिटी फोर्सेस से मिले। बहुत शुक्रिया बच्चों, बहुत शुक्रिया। ओके जी, अल्हम्दुलिल्लाह हमने ईद की नमाज़ पढ़ ली और अभी हम बाहर जा रहे हैं। आप ये देखें, हम मस्जिद से बाहर जा रहे हैं। डैडी अभी तो ईद मुबारक, अभी तो ईद बाकी बन गई है ना। अभी तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी नमाज भी हो गई। अभी तो सही ऑफिशियली ईद मुबारक हो गया। कहते हैं कि आप जिस रास्ते से आते हो ना, आप अपने गुनाह छोड़ते हुए आते हो मस्जिद की तरफ, तो आपको रास्ता बदलना चाहिए, दूसरे रास्ते से जाना चाहिए, क्योंकि फिर वो जो है ना, आप वो रास्ता चेंज करते हो। ये इस तरह होता है कि मतलब आप अपना जो गुनाह का रास्ता होता है वो छोड़ के नए रास्ते से आ जाते हो, और आपके जो गुनाह होते हैं वो सब रास्ते में छूट जाते हैं। तो भी हम अपना रास्ता चेंज करेंगे और घर जाएंगे। तो हमने सोचा हम आपको ये बात बता दें। कुछ हाईलाइट्स और तोगी रोड पे इस ईद मेले के भी तो होने चाहिए ना। ईद मुबारक, ईद मुबारक, ईद मुबारक, ईद मुबारक। मेरे तरफ से सारे पाकिस्तानियों को ईद मुबारक। अख्तर मुबारक, अख्तर मुबारक। ईद मुबारक, ईद मुबारक।
ईद मुबारक। ईद मुबारक। हमें मेले में आके काफी मजा आया। अस्सलाम वालेकुम, हमें मेले में आकर बहुत मजा आया। ईद मुबारक। सारे कौम को ईद मुबारक। तेरे कौन को ईद मुबारक। मेरा नाम ज़ारा है, मेरी अम्मी का नाम बाबा है, मेरे पापा का नाम सैयद हकीम है। मैं यहाँ पे थोड़ी देर के लिए आई हूँ। सबको बहुत ईद मुबारक। ओके, आपने वीडियो देखी, आई होप आपको नॉस्टैल्जिक फील आई होगी इससे। स्पेशली हमने आपके लिए बनाई है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आपने लाइक करना है, हमें एक अच्छा प्यारा सा कमेंट छोड़ना है कि आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। प्लस वीडियो एंड करने से पहले मैंने सोचा क्यों ना मैं डैडी से जो है ना ईदी ले लूँ। अभी वैसे हम जा रहे हैं, फैमिली हमारी दावत है, तो अभी हम वहाँ पर जाएंगे और दावत को एंजॉय करेंगे। तो वो प्राइवेट होता है, तो यहाँ पर एंड करने से पहले डैडी से ईदी होनी चाहिए। डैडी प्लीज़ गिव मी माई ईदी। जवान हो गया, पहले 500 जिसका आप आजाद थे। हाँ, नहीं, डैडी जो है ना माशाल्लाह ईदी में बहुत जेनरस हैं। नहीं सर, इसी तरह की एक पत्ती और दिखा दें बस। नहीं बस एक काफ़ी, बस 6000 रुपये वो इसी तरह की 4 पत्तियाँ और दिखा। बस 4 पत्तियाँ और। कम ऑन ब्रो, कम ऑन। मेरे को कुछ नहीं बचेंगे यार, कोई बात नहीं, औरों को भी देने हैं। तू एक पैसा देगा वो 10 लाख देगा। ये बस 7000 यार दे यार, 3 और नोट यस कराओ ब्रो। 3 और नोट 10,000 रुपये कितने? थैंक यू सो मच भाई, हमें बचेंगे डैडी मेरे की तरफ से ये ईदी आ गई है। प्लीज़ माशाल्लाह लाजमी बोलना, लेट मी शो यू। मेरा जेब खाली वाओ। कर दिया। तो हम इधर ब्लॉग को एंड करते हैं। आई होप आप लोग को ये वीडियो पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो मेक श्योर टू लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब एंड थैंक यू सो मच फॉर। ओके भाई, मैं ये बीच में ऐड कर रहा हूँ। मैं भी फैमिली की दावत में आया था, तो ये 3 बॉयज़ जो हैं ये हमारा ब्लॉग देखते हैं और हमारे जो है ना सब्सक्राइबर भी हैं और बहुत जेन्युइन सब्सक्राइबर हैं। तो इनकी रिक्वेस्ट है, इन्होंने इस ईद वाले ब्लॉग में जो है ना आना है। तो आप सबसे पहले अपना नाम बताओ। मोहम्मद आरिफ जमील अहमद। गुड, आप अपना नाम बताओ। मोहम्मद अरहम नवाज। और आप? मोहम्मद मुस्तफ़ा सारिम। गुड। और ये जो है हमारे फैमिली के बच्चे हैं और ये मेरा ब्लॉग देखते हैं। तो आप बेटा भाई, आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। अभी खुदाई पामान कर दो, ऐसे यूं करो बोलो खुदा।